हम आपको दिखाते हैं निविया वाली फुटबॉल जिसे हमने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया हुआ है, जो कि निविया स्टॉर्म के नाम से जानी भी जाती है। तो जो हमने ऑर्डर करा हुआ है फुटबॉल का, तो वो हमने येलो कलर की फुटबॉल ऑर्डर करी हुई है। तो इसके साथ हमें एक पंप मिला हुआ है। तो अब हम इस पंप से इस फुटबॉल को अब हम फिल करेंगे। तो ये हमें 339 रुपये में हमें फ्लिपकार्ट से मिली हुई है, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में हमें ये मिली हुई है। तो जो जैसे क्या निविया जो एक कंपनी है, काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट बनाती है फुटबॉल के। तो ये काफ़ी अच्छी बाउंस कर रही है और क्वालिटी भी इसकी काफ़ी बेहतरीन है। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ये निविया फुटबॉल।